أعوذ بالله من الشيطان اللعين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والجنة للموحدين والنار للملحدين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا بالخاتم وآله الطيبين الطاهرين المعصومين واللعنة الدائمة على قاتليهم وغاصبي حقوقهم وأعدائهم إلى يوم الدين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه صلوات محمد وعلى محمد मैं उनसे निर्वाह कर खड़ा कर पा रहा हूं जो मुसलमान लेकर आते हैं एक वो है जो ईमान लाते हैं मगर दीन को छोड़ देते हैं अल्लाह को ऐसे मुसलमानों से कोई मोहब्बत नहीं उनके बजाय अल्लाह ये कहता है कि हम ऐसी कौम और ऐसी सोसाइटी को लाना आप देखना चाहते हैं जो दीन को मानने के बाद दीन पर अमल करे दीन छोड़े नहीं और दीन मान के दीन में छोड़ने वाले वो लोग होंगे जिनको खुदा मोहब्बत करेगा खुदा उनसे मोहब्बत करेगा वो खुदा से मोहब्बत करेंगे और उनकी जिंदगी का उसूल ये होगा कि वो हर खुदा के दोस्त के लिए नर्म होंगे और हर खुदा के दुश्मन के लिए सख्त होंगे वो खुदा की खुशनूदी को सामने रख के राह खुदा में कोशिश और मेहनत करेंगे और जब वो राह खुदा में कोशिश करेंगे तो दुनिया क्या कहती है कौन क्या कहता है वो किसी की परवाह नहीं करेंगे मेरे पिछले बयान आपके सामने हैं जिनमें मैंने आपके सामने गुजारिश की है कि हमको ऐसा ईमान हासिल लेना चाहिए जिसके बाद हमें ये यकीन हो जाए कि खुदा का कोई काम गलत नहीं है
ताकि हमारा दिमाग खुदा के खिलाफ सोचना बंद कर दे और हमें ऐसा ईमान हासिल कर लेना चाहिए जिसके बाद हमें ये यकीन हो जाए कि हमारा फायदा और हमारी भलाई अल्लाह के हुक्म पर अमल करने में है, दीर्घ ख्वाहिशात पर अमल करने में नहीं। आज मैं आपके सामने अपने तस्करे को जिस मखसूस हिस्से से शुरू करना चाहता हूं वो ये है और मैं उम्मीद करता हूं कि आप यहां से तवज्जो फरमाएंगे कि अल्लाह ने इस आयत में एक लफ्ज कहा या अय्युह अल्लज़ीन आमनू मन यर्तद मिनकुम अन दीनिही فسوف يأتي الله بقوم وہ ایمان لانے والے جو دین کو چھوڑ دے اللہ ان سے کہتا ہے تم چھوڑ کے الگ ہو جاؤ تمہاری کوئی ضرورت نہیں اللہ تمہارے بجائے ایک قوم کو لانا چاہتا ہے تو میں نے اب تک اپنی مجلسوں میں اس لفظ کے بارے میں کچھ نہیں کہا اور میرے خیال میں بھی کہنے کا موقع نہیں آیا تھا اب موقع آیا ہے میں قوم کی اصطلاحات میں اپنے بیان کو نہیں بتاؤں گا دنیا میں قوم کی تعریف لفظ سے بھی کی جاتی ہے تہذیب اور تمدن سے بھی کی جاتی ہے اور ملک کے حدود سے بھی کی جاتی ہے یہ ہندوستانی ہے یہ پاکستانی ہے یہ ایرانی ہے یہ افغانی ہے اقوام متحدہ یو این او اس میں جو قومیں جمع ہو رہی ہیں وہ جغرافیائی حدود کے اعتبار سے پاکستان کا ایک آدمی ایران چلا گیا قومیں بدل گئی ایران کا ایک آدمی ہندوستان آ گیا قومیت بدل گئی قومیت کی دوسری تعریف کی جاتی ہے سماج کے اعتبار سے سوسائٹی کے اعتبار سے کلچر اور تمدن اور تہذیب کے اعتبار سے یہ کون ہے یہ بنگالی یہ گجراتی بنگالی اور گجراتی کا مطلب کیا ہے زبان ایک ہے رہن سہن ایک ہے سماج ایک ہے اب ایک بنگالی لندن میں ہے ایک عرب میں ہے ایک جاپان میں ہے یعنی بڑے اعظموں میں بنگالی بٹے ہوئے مگر اپنے کو بنگالی کہہ رہے ہیں تو یہ زبان اور تمدن کے اعتبار سے تعریف ہوتی ہے تیسری تعریف ہوتی ہے مذہب کے نام پر یہ مسلمان ہے اب جو بھی کلمہ پڑھنے والا ہے وہ مسلمان ہے دنیا میں کہیں پایا جائے کہیں کیا پایا جائے ان کا اس کا تعلق مسلمان قوم سے ہے یہ یہودی یہ ہندو ہے یہ جین ہے تو یہ مذہب کے نام پر قومیت بن گئی ہے تو میں نے آپ کے سامنے تذکرہ کیا کہ کبھی نسل و خاندان پر مذہبی قومیت بنتی ہے کبھی تہذیب اور زبان پر بنتی ہے کبھی ملکی جغرافیائی سرحدوں پر بنتی ہے کبھی مذہب کے نام پر بنتی ہے لیکن خدا جس قوم کا تذکرہ کر رہا ہے وہ ایک نئی قوم ہے اور اس کے لیے میں آپ کی توجہ چاہتا ہوں آپ کہیں گے خدا جس قوم کا تذکرہ کرنا چاہتا ہے جو اللہ کو مانے وہ مسلمان ہے
अल्लाह मुसलमान कौम को लाना चाहता है, तो मुसलमान कौन है ये भी एक बड़ी मुश्किल बात है। हमने एक मरतबा इस मसले पर बहुत गौर किया कि इस जमाने में मुसलमान की कौन सी ऐसी तारीफ करें कि हर किस्म का मुसलमान उस खाने में फिट हो जाए। सबसे आखिरी ढीली ढाली तारीफ यही हो सकती है कि जो कलमा पढ़े वो मुसलमान, और कहने लगा दी हमने जो नमाज पढ़े वो मुसलमान, तो दुनिया की अक्सरियत मुसलमान नहीं रहेगी इसलिए कि बेनमाजी। जो हलाल और हराम ऐसा महिलाई की पाबंदी करे वो मुसलमान, तो और तादाद घट जाएगी। वैसे खैर हमने एक तारीफ ढूंढ रखी है जिसमें दुनिया का हर मुसलमान फिट हो जाए। कलमा पढ़ने वाला मुसलमान भी मुसलमान अगर रहे तो जिन विचारों को कलमा नहीं याद है वो कैसे मुसलमान होंगे। आज दुनिया में ऐसों की कमी नहीं जो मुसलमान है मगर कलमा भी नहीं जानते। तो मैंने आखिरी तारीफ भी डाली ये निकाली है कि जो गोश्त खाए वो मुसलमान। ये ऐसी तारीफ है कि इसमें सब आ जाएंगे। तो ये तो खैर हमने एक लग कहा कि आपका मुंह ठीक रहे। तो अब तवज्जो फरमाए, इस आयत करीमा में अल्लाह जिस कौम के लाने का तज़किरा कर रहा है वो कौन सी कौम है? इसके लिए आज मुझे आठवां दिन है आपके सामने याद पढ़ते हुए। पांच महीने दूसरी जगह मल्लिका पढ़ी थी और तीन दिन से यहां हाजिर हो रहा हूं। मतलब सुनिए, या अय्युहल्लज़ीन आमनू मन यर्तद्द मिनकुम अन दीन, अल्लाह ईमान लाने वालों से कहता है कि तुम में से जिसका जीता है दीन छोड़कर अलग हो जाए। सौ बयातिल्लाहु बिकौमिन, इन ईमान लाने वाले और दीन छोड़ देने वाले मुसलमानों के बजाय खुदा एक कौम लाएगा। तो मालूम यह होगा कि यह कौम वो कौम है जिसमें सब मुसलमान भी नहीं शामिल हो बल्कि वो मुसलमान शामिल होंगे जिनकी खुदा ने सिफतें बयान की। क्या सिफतें बयान की है? कि खुदा इसे मोहब्बत करे या खुदा से मोहब्बत करे, ये हर खुदा के दोस्त के लिए नर्म है, हर खुदा के दुश्मन के लिए सख्त है। इनकी जिंदगी की सारी कोशिशें फी सबीलल्लाह राह खुदा में हो, और जब ये कोशिश करे तो कौन क्या कहता है किसी की मलामत का रिमार्क का इन पर कोई असर न होने पाए, खुदा ऐसी कौम को लड़ा सकता है। तो मालूम यह हुआ कि मुसलमानों में वो लोग जो इन औसाफ के हामिल होंगे, खुदा उन मुसलमानों को लाना चाहता है और उन मुसलमानों को कौम का नाम देना चाहता है। अब मैं आपके सामने इस कौम के लफ्ज की वजाहत के बाद यह गुजारिश करना चाहता हूं कि अब तक मैंने आपके सामने जो मजलिसों में जो कुछ बयान किया वो ये है कि दिमाग मुसलमान हो जाए, खुदा खुदा के खिलाफ न सोचे, दिल मुसलमान हो जाए खुदा के खिलाफ न सोचे, जिंदगी मुसलमान हो जाए, दिल मुसलमान हो जाए कि खुदा के खिलाफ अपनी ख्वाहिशात पर कंट्रोल कर ले, जिंदगी मुसलमान हो जाए यानी हम हुक्म खुदा के मुताबिक जिंदगी बसर करें। ये अब तक जो कुछ मैंने कहा ये एक इंसान की इंफरादी जिंदगी का तज़किरा है, यानी जो मुसलमान हो वैसा मुसलमान हो कि उसका दिमाग मुसलमान, उसका दिल मुसलमान, उसकी जिंदगी मुसलमान। लेकिन जब बहुत से आदमी जमा होते हैं
तो इन आदमियों की जमात से सोसाइटी बनती है, माशरा बनता है, समाज बनता है। और इसी को खुदा कौम का लफ्ज दे रहा है। तो मैं आज आपकी खिदमत में ये गुजारिश करने के लिए हाजिर हुआ हूं कि अल्लाह ऐसी जमात चाहता है, ऐसा मुआशरा चाहता है, ऐसा ग्रुप चाहता है, ऐसी सोसाइटी चाहता है जिसमें खुदा से मोहब्बत हो, खुदा उनसे मोहब्बत करे और उसकी पहचान ये होगी कि वो खुदा के दोस्त के लिए नर्म और खुदा के दुश्मनों के लिए। मैं इस गुजारिश को इसलिए पेश कर रहा हूं कि आज अगर अकेला मुसलमान होता है इन फिरादी जिंदगी में, एक आदमी का दिमाग मुसलमान, दिल मुसलमान, जिंदगी मुसलमान, मगर जिस घर में रह रहा है इस हिसाब से जो बीवी है उसका दिल मुसलमान नहीं, जो माँ बाप है उनका दिमाग मुसलमान नहीं, जो भाई बहन पड़ोस वाले हैं उनकी जिंदगी मुसलमान नहीं है। तो ऐसा आदमी दीन पर अमल करने में बड़ी दुश्वारी और दिक्कत महसूस करता है। लेकिन अगर ऐसा समाज बन जाए, ऐसी कौम तैयार हो जाए, ऐसी सोसाइटी बन जाए जिसमें सबके दिमाग मुसलमान हो, सबके दिल मुसलमान हो, सबकी जिंदगी मुसलमान हो, जुमला बदलना चाहता हूं तो बच्चों फरमाइएगा। अगर ऐसी सोसाइटी बन जाए तो ऐसी सोसाइटी में अगर कोई वो आ जाए जिसका दिमाग मुसलमान नहीं हो, दिल मुसलमान नहीं हो, जिंदगी मुसलमान नहीं हो, तो वो सहमत अपने लिए महसूस करेगा कि हम कहां आ गए। यानी जैसे आज बेदीन सोसाइटी में दीदार को दीन की पाबंदी में सहमतें महसूस होती है, अगर सोसाइटी दीदार बन जाए तो बेदीन को सहमतें महसूस होगी कि हम इनमें कैसे रहे। तो अल्लाह ये कहता है कि बताओ भैयाल्लाह हो कौमिन, अल्लाह एक ऐसी कौम को लाना चाहता है, एक ऐसी कौम को देखना चाहता है, एक ऐसी सोसाइटी को देखना चाहता है जो ऐसी पाबंद दीन हो कि उसमें जो बेदीन आकर है वो सहमत महसूस करे। और उसकी एक पहचान बताता है कि ये सोसाइटी वो होगी जिसमें खुदा के दोस्त के लिए तो नरमी होगी और खुदा के दुश्मनों के लिए सख्ती होगी। अगर हम अपनी सोसाइटी वो दीदार सोसाइटी बनाना चाहते हैं जिसमें खुदा के दोस्त के लिए हमारे दिलो दिमाग नर्म रहे और खुदा के दुश्मन के लिए हमारे दिलो दिमाग सख्त रहे, तो मैं आपकी खिदमत में मुनासिब समझूंगा कि हुजूर सरवरे कायनात जनाब मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी का एक वाकया सुनाऊं जो वाकया हमें पैगाम देता है किस बात का, वो वाकया हमें इस बात का पैगाम देता है कि तुम्हारा तर्ज़ अमल, तुम्हारी रविश, तुम्हारे ताल्लुकात इस उसूल पर होना चाहिए कि जो आदमी दीन की पाबंदी करे उसको तुम्हारी सोसाइटी में इसलिए इज्जत मिलेगी या दीन की पाबंदी करता है। और दीदार को दीन की पाबंदी करने के लिए जो इज्जत मिले, दीन की पाबंदी न करने वाले को उस इज्जत से महरूम रखा जाए ताकि उसे यह एहसास हो कि ये हमको इज्जत नहीं मिली है, ये इसलिए नहीं मिली है कि हमने दीन की पाबंदी नहीं की। या ठहर जाइए, अभी हमारा समाज उल्टा चल रहा है। हमारा समाज ऐसे चल रहा है कि दीदार बेइज्जत रहता है और बेदीन बाइज्जत रहता है। मोमिनीन तो बेचारे मोमिनीन है, हम मिंबर बनाने वाले जब ये मिजाज और कैरेक्टर रखते हैं कि दीदार आदमी हमारी निगाह में भी बेइज्जत है और बेदीन आदमी हमारी निगाह में बाइज्जत है, तो
तो हमारी तकरीरों से जो समाज पैदा होगा उसमें दीदार को इज्जत कहां मिले। मैं मंदिर पढ़ के उतरूं, एक आदमी से आप मुझे मिलाए, मैंने मिलने से पहले ही उन्हें देख लिया कि कपड़ों में पैदन लगे। आपने कहा मरी साहब उनसे ही लिए, बड़े नमाजी हैं, वाजिब तो वाजिब नमाजें सब भी पढ़ते, उनसे मिलिए बड़े दीदार हैं, ऐसे दीदार हैं कि वाजिब तो वाजिब, वह जब सावन के रोजे भी रखते। हमने कहा जी हाँ, आपसे मिलकर अच्छी तबीयत खुश हुई, खुशी हुई, बैठिए बैठिए बैठिए। यानी वो बल आए थे हमसे मुसाफा करने के लिए, तो हमने दूर से हाथ बढ़ा के मुसाफा छुला दिया, या नहीं जैसे ही हमारा हाथ उनके हाथ से टचुआ हमने वापस ले लिया। बैठिए बैठिए बैठिए, अरे हाँ जी ठीक। और वहीं तो दूसरे बैठे, उनका हम नाम सुन चुके थे, ये करोड़पति आपसे मिलिए। मैं जैसे ही नाम लिया वैसे ही हम उसके खड़े हो गए, आपसे मिलने का तो बहुत शौक। तो अगर समाज में ऐसा पाया जाता है तो इसके मानी है कि मिंबर पर आके जो सोसाइटी पर असर डाल रहे हैं वो दीनदारी को जिल्लत दे रहे हैं, जो दीनी को इज्जत दे रहे हैं। और खुदा ये कहता है मैं ऐसी कौम को देखना चाहता हूँ, ऐसी कौम को देखना चाहता हूँ जिसके ताल्लुकात का अंदाज ये हो कि उसमें दीनदार को इज्जत मिले दीनदारी की बिना पर, खुदा के दोस्त को मोहब्बत मिले खुदा की बिना पर, और बेदीन को इज्जत से महरूम रखा जाए बेदीनी की बिना पर, खुदा के दुश्मन को मोहब्बत से महरूम रखा जाए बल्कि जरा कड़वी और कड़ी और तिरछी निगाह से देखा जाए ताकि उसे अंदाजा हो कि हमने खुदा को नहीं माना है, लिहाजा ये हमें ऐसे देखा। तब मैं फिर तमीन में चला गया, वाक्य सुनाना चाहता था। नबी की खिदमत में मुसलमान बैठे ही रहते थे, अच्छा सब तरह के मुसलमान थे, नए भी हो पुराने भी हो, सीनियर भी हो जूनियर भी है, वो भी जिनका दिलो दिमाग और जिंदगी मुसलमान हो गई थी, और वो भी जिनका भी दिलो दिमाग और जिंदगी मुसलमान नहीं हुई थी, अमीर भी आते थे और गरीब भी आते थे। नबी के यहां कोई हाजिर या दरबान या पहरेदार या पठान नहीं बैठता था कि पहले साहब से टाइम लो तो मुलाकात होगी। मस्जिद में ज्यादातर नबी बैठते थे ताकि जवाब लेने का सवाल ही न पैदा हो, जिसका जी चाहे अल्लाह के घर आ जाए। वो आदमी बैठे, एक पैसे वाला बैठा था और एक गरीब बैठा था। पैसा होना कोई बुराई नहीं, पैसे का मिजाज बुरा है, गरीबी और गुर्बत में कोई बुराई नहीं, लेकिन गरीब हो के अपनी गुर्बत का ऐलान करने में बुराई। अगर अल्लाह किसी को दौलत दे तो उसकी दुआ ये होना चाहिए कि पालने वाले दौलत दी है तो जितनी दौलत दी है उससे ज्यादा शुक्र करने की तौफीक दे दे। और अगर खुदा किसी को गुर्बत दे दे तो उसकी दुआ होना चाहिए पालने वाले जितनी चाहे गुर्बत दे दे मगर सब्र करने की ताकत दे दे। मैं इस कैरेक्टर को भी बुरा समझता हूं जो जरूरतमंदों में पैदा होता है कि हम बड़े हैं, हम ये हम क्या, ये सारा हम उससे निकल जाता है जब मलकुल मौत सामने आ जाते हैं। तो अगर दौलतमंद में तकब्बुर पैदा हो जाए तो ये दौलतमंद की ये किरदार की मौत है, और गरीब आदमी में अगर मांगने का पेशा पैदा हो जाए तो ये गुर्बत की मौत है। गुर्बत भी अगर अल्लाह दे दे तो मांगना है तो उससे मांगो जिससे सब मांगते हैं, उसे को मांगो जो खुद मांगते हैं।
तो मैं आपकी खिदमत में बातें आज करा तो बात में बात निकल आई। दो बैठे थे एक अमीर और एक गरीब। पहले अमीर को छींक आई, आपको आती नहीं आती आती है? अच्छा मुझे पाकिस्तान का हाल तो नहीं मालूम, हिंदुस्तान का हाल मालूम। बड़ा छींक के बारे में सोसाइटी में ये बात मशहूर हो गई है कि अगर काम करते वक्त घर से निकलते वक्त किसी को छींक आ गई तो फिर काम नहीं होने वाला। यहां का मुहावरा मुझे नहीं मालूम, वहां का मुहावरा मालूम है क्या? छींक आ गई अब लपेट काम नहीं होगा। मुझे हैरत होती है, मुझे हैरत होती है कि शैतान खुदा के मजहब के बराबर समाज में दूसरा मजहब कैसे राज कर देते। यानी आज हमारे समाज में अगर छींक आ जाए तो ये नहुसत की, बला के नाजिल होने की एक पहचान और अलामत है। और इतनी पक्की है ये बात कि हम मौली साहब हो के भी मत नहीं सकते। हम चलने लगे कमर पर, घर से निकले ही तो किसी को छींक आ गई। तो अगर हम नहीं भी माने तो घर वाले कहेंगे तुमको हमारी कदम वापस आ जाओ। क्यों? इसलिए कि हम मौली साहब है, घर का मौली साहब है। और मौली साहब को मौली साहब होने का हक नहीं है जब तक वो घर को मौली साहब न बना दे। तो अजीजा ने गिरा मजहब क्या कहता है छींक के बारे में वो सुन लीजिए। मजहब छींक के बारे में ये कहता है कि जब किसी आदमी को छींक आए तो छींक आते ही कहे अल्हम्दुलिल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह के काम नहीं पहले वाले तेरा शुक्र। अभी हम हल कर देंगे, मतलब एक इंतजार इंतजार कीजिए। जब आदमी को छींक आए तो कहे अल्हम्दुलिल्लाह, और ये हुक्म वाजिब नहीं है, सुन्नत है। मगर ये हुक्म ऐसा है कि अगर नमाज के दरमियान छींक आ जाए तब भी नमाज में फौरन कहे अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा किसी को मसले में शुबा नहीं होना चाहिए, मैं वजाहत कर दूं। नमाज में तीन चीजों से खलल नहीं पड़ता, इन तीन के अलावा चौथा काम कीजिएगा तो नमाज बातिल हो जाएगी। नमाज में कहीं भी जिक्र खुदा कीजिए, नमाज बातिल नहीं होगी। नमाज में कहीं भी कुरान मजीद की तिलावत कीजिए, नमाज बातिल नहीं होगी। नमाज में कहीं भी दुआ मांगिए, नमाज बातिल नहीं होगी। हम इन तीन कामों के अलावा कोई और काम किया तो नमाज बातिल हो जाएगी। तो अल्हम्दुलिल्लाह भी जिक्र खुदा है, लिहाजा नमाज बातिल नहीं होगी। तो छींक आए तो अल्हम्दुलिल्लाह कहना सुन्नत है, मुस्ताद है, सवाब है। और नमाज में आए तब भी कहे, और ये भी सुन्नत है, मुस्ताद है कि बाबा ने बरन कहे अल्हम्दुलिल्लाह। और अगर किसी को छींक आए अल्हम्दुलिल्लाह कहे और बुलंद आवाज से मुकल्ला, यानी अल्लाह तुम पर अपनी रहमतें नाजिल करे, ये शुक्र खुदा अदा करे, वो उनके लिए दुआ करे। आपको परेशानी रहेगी, छींक आने के वक्त एक सेकंड के किसी हिस्से के लिए दिल अपनी हरकत बंद कर देता है। तो अगर दिल की हरकत बंद हो जाए तो हासिल हो जाएगा, जिंदगी खत्म हो जाएगी। तो दिल ने काम करना बंद किया और फिर काम करना शुरू किया। ठीक आने का मतलब यह है कि एक मरतबा दिल ने काम करना बंद किया और फिर काम करना शुरू किया, यानी हम मौत के दरवाजे तक गए और खुदा ने फिर वापस कर दिया, तो कहना चाहिए अल्हम्दुलिल्लाह। इतनी बड़ी नेमत है कि शुक्र खुदा अदा किया जाए, और शैतान ने क्या कर दिया कि ये नहुसत चुल्ली कीजिए और पान खा लीजिए
और सिगरेट पी लीजिए और जरा बैठ लीजिए और जरा प्राण देख लीजिए और फिर निकलिए। यानी चीख हटाई जा रही और ऐसी सारी बेबुनियाद बातें समाज में जब फैलती है तो इनका बेहतरीन दरिया औरतों होती है। शैतान को भी अपने मबल्लिगों की तलाश रहती है, वो सब जगह अपने मबल्लिग ढूंढ लेता है, मौलवियों में ढूंढ लेता है, अंजुमनों में ढूंढ लेता है, मोमिनी में ढूंढ लेता है, मस्जिदों में ढूंढ लेता है, औरतों में ढूंढ लेता है। मैं खाली औरतों को नहीं कहूंगा जो मेरी बहन बेटियां नाराज हो जाए। ये सोसाइटी कैसी होना चाहती है और पैगंबर हमको सोसाइटी में कैसे हम ताल्लुकात रखे, तो खुदा के दोस्त के लिए नर्म और खुदा के दुश्मन के लिए तर, उसके लिए एक बिल्कुल इब्तदाई नमूना पेश कर रहा हूं। जैसे ही इस गरीब आदमी को चीख आई उसने कहा अल्हम्दुलिल्लाह, जिस धमक से उसने कहा अल्हम्दुलिल्लाह, नबी ने उसी मोहब्बत से कहा यरहमुकल्लाह। मैं अपने सुनने वालों से दरख्वास्त करूंगा, सोचिए कितना खुशनसीब है वो आदमी रहमतुल आलमीन जिसके लिए दुआ रहमत कर रहा है। एक बात सुनने के काबिल है, भूलिए नहीं, आज 100 साल पहले, 500 साल पहले, 1000 साल पहले, 5000 साल पहले जैसे तारीफ चली जा रही है, अगर आप पढ़ेंगे तो समाज में हमेशा एक शिकायत मिलेगा, सोसाइटी में एक शिकायत मिलेगी। तो मैं जो चाहता हूं क्या शिकायत मिलेगी? क्या आप गरीब के साथ बर्ताव दूसरा होता है, अमीर के साथ बर्ताव दूसरा होता है, छोटे आदमियों के साथ बर्ताव दूसरा होता है, बड़े आदमियों के साथ बर्ताव और होता है। कभी कभी ऐसा होता है कि एक ही दावत में खाने दो तरह के होते हैं, गरीबों के लिए क्वालिटी अलग, तो जो मैंने कल सुनाया था बड़े आदमियों के लिए वैरायटी अलग। आपका मुंह ठीक रहे वाकिया याद आ गया, सुन लीजिए, पाकिस्तान में नहीं पाए जाते, हिंदुस्तान में भी नहीं पाए जाते, पहले पाए जाते थे। जब बेकार के नवाब पाए जाते थे तो वो अपनी बेकारी दूर करने के लिए बेकार आदमी पैदा करते थे। तो उस जमाने में लखनऊ में एक ऐसा तबका पाया जाता था जो शादियों में महफिलों में बुलाया जाता था उस कर्तव्य दिखाने के लिए। वो बात बदली नहीं है, जो पहले कर्तव्य दिखाए जाते थे वो अब ड्रामे दिखाए जाते हैं। साइन बोर्ड बदल गया है, चीज नहीं बदली, इसलिए कि स्क्रीन के पीछे तो शैतान है ही, जो तस्वीर तो नहीं नजर आएगी। तो ये जो काम दिखाने के लिए आते थे, ये नंबर 2 के मेहमान थे, जो कोई गरीब आदमी थे, उनकी शादी थी, तो जब लोग खाना वाना खा लेंगे, लोग बैठेंगे, तब ये काम दिखाएंगे, कर्तव्य दिखाएंगे। तो मेहमानों को खाना दिया गया नंबर 1 वाला और इनको खाना दिया गया नंबर 2 वाला। तो आप क्या, तो शीरमाल दूसरी तरह की होती है, वहां शीरमाल गोल बनती है, मोटी बनती है, घी में डूबी हुई बनती है। तो जो एवं मेहमान थे उनके लिए शीरमाले घी में डूबी हुई बड़ी बड़ी, यानी आदमी लुकमा बनाने के लिए तोड़ना चाहे तो उंगलियों को उसके अंदर घुसने में देरी नहीं लगे। अरे जो कर्तव्य दिखाने वाले आए थे इनके लिए ऑर्डिनरी छोटे साइज की चिकनाई खाए, इनको खाना भी आखिर में मिला, ये तो कर्तव्य दिखाते थे ना। तो इन्होंने आपस में कन्वेंसिंग कर ली कि सब खाना ये शीरमाल नहीं खाना। बस जैसे ही कर्तव्य का वक्त आया तो उसमें एक आदमी ने अदा दे दी, सब ने वजू किया, एक आदमी हमारी जमात पढ़ाने के लिए खड़ा हो गया। अब लोग बताए इसमें क्या करके दिखाएंगे। एक मरतबा जो तुम समाज साहब थे उनका कम वक्त नमाज जमात का इंतजाम किया, जगह तो है ही नहीं,
तो वो जो छोटी छोटी हिमालय बची थी ये बातें शुरू कर दी। तो मैं आपके सदमें गुजारिश कर रहा था कि हजारों साल से समाज एक शिकायत करता है कि बड़े आदमी मालदार आदमी के साथ बर्ताव और होता है और छोटे आदमी और गरीब आदमी के साथ बर्ताव और होता है। मैं आपको पूरी तारीख बशरियत को चैलेंज करते हुए ये वाक्य सुनाना चाहता हूँ कि हम जिसका कलमा पढ़ते हैं उस मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिंदगी का बिल्कुल नया वाक्य पेश करें। वाक्य गांव तक पहुंचा था, यहां तक पहुंचा था कि गरीब को छींक आई, उसने कहा अल्हम्दुलिल्लाह, नबी ने कहा पालने वाले तो उस पर रहमत नाज़िल फरमा। तो अमीर पैसे वाले को नबी से ये शिकायत पैदा हुई कि हुजूर आप गरीबों का ख्याल करते हो अमीरों का ख्याल नहीं करते। मेरा तवज्जो फरमाया गया। हजारों साल से सोसाइटी ये कहती आ रही है कि अमीरों का ख्याल किया जाता है गरीबों का ख्याल नहीं किया जाता है। नबी अरबी ने वो तारीफ पेश की है जहाँ अमीर शिकायत कर रहा है कि गरीबों का ख्याल कर रहे हैं आप, अमीरों का ख्याल नहीं कर रहे। नबी ने कहा मेरे लिए अमीर गरीब कोई अलग अलग नहीं है, मेरे लिए तो सब है। क्या हो गया अगर इजाजत हो तो मैं अर्ज करूँ, खुली हुई इजाजत है, मगर में पाबंदी नहीं है। जो दिल में खरीद पैदा हुई सवाल की उसे पूछो, अगर नहीं पूछोगे तो यह सवाल तुमको मुनासिब बना देगा। पूछो ताकि इत्मीनान हो जाए। मजहब इस्लाम मजहब फिक्र है, मजहब हिल्म है, वो दावत फिक्र देता है, मगर वो ये कहता है कि हुदूद के अंदर रहकर सोचो, हुदूद से बाहर जाकर मत सोचो। क्या हुजूर अगर इजाजत हो तो मैं करूँ, का बिल्कुल खुली इजाजत है, बयान करो। क्या हमें ठीक आई तो आपने दुआ नहीं दी, हमें ठीक आई तो आपने दुआ नहीं दी, और इन्हें ठीक आई तो आपने दुआ दी। मैं कहूंगा मगर एक जुमला फिर मुझे कहने दीजिए, आज अमीर ललचा रहा है गरीब नहीं ललचा रहा। हम जब कोई सामान खरीद के लाते हैं तो जैसे महीने में दाखिल होंगे उसके ऊपर से कवर हटा देंगे ताकि लोग जैसे क्या खरीद के लाए, और फिर ऐसे डेकोरेटर के साथ रखेंगे कि जो आए तो देखे कहां से लाए कितने मिलाए, और देखने वाले लग जाते हैं कि ये हमारे यहां भी आ जाता। हमें यहां से अजब बात सुनाऊ, बहुत से घरों का सामान बहुत से घरों में झगड़े करा देता है। आप कहेंगे इसका क्या मतलब, गरीब की बीवी कहीं कहीं वो दौलतमंद घराने में जाके ये सामान देख लिया, कहीं जो हमारे घर में भी आ जाता तो क्या हाल था, क्या कैसे आ जाता, क्या उनका कैसे आ गया, तब उनसे पूछो। और इसके बाद से दोनों निकल आए एक ही ऑफिस में काम करने वाले, एक ही तनख्वाह पाने वाले, क्या तनख्वाह एक है ऑफिस एक है, उनका इतना बड़ा सामान आ गया आपसे क्यों नहीं आता। क्या भाई वो रिश्वत लेते हम नहीं लेते, क्या रिश्वत लीजिए ना लीजिए सामान आना चाहिए, और अगर आप सामान नहीं ला सकते तो आप भी तो दूसरों का सामान दे के दूसरों घरों में झगड़े भी हो जाते हैं। तो ये झगड़े कब तक होते रहेंगे, ये झगड़े कब तक होते रहेंगे, जब हम दुनिया के माल को मेयारे जिंदगी समझते तो अजीदाने ग्रामी आज मैं आपको ये सुनाना चाहता हूं कि अब तक गरीब ललचाता रहा, हमें ये नहीं मिला। आज पैगंबर ने तारीख का फर्क उलट दिया कि अमीर ललचा रहा है कि उसको नबी की दुआ रहमत मिल गई, हमें नहीं मिली। अल्लाह ऐसी कौम लाना चाहता, अल्लाह ऐसी जुदादी पैदा करना चाहता, क्या इन्हें ठीक आई आपने दुआ दी, हमें ठीक आई आपने दुआ नहीं दी। नबी का जवाब सुनिए, और क्यामत का याद रखने का काफी जवाब है। ये क्यामत कलब जो मैंने कहा उसकी मैं वजह भी सुनाऊंगा। नबी ने कहा
तुम्हें जब छींक आई तो तुमको मेरा खुदा नहीं याद आया। और इसको जब छींक आई तो उसको मेरा खुदा याद आया। तो हम न अमीर के हैं न हम गरीब के हैं, हम तो खुदा वाले के हैं। तुमने मेरे खुदा को बुला दिया, मैंने तुम्हें बुला दिया, इसलिए मेरे खुदा को याद रखा, मैंने इसे याद रखा। ये है वो सोसाइटी, ये वो सोसाइटी जिसकी ऐसी दुनिया के लिए पैगंबर को ये वाकया बता रहा है कि खुदा के दोस्त के लिए नरम और खुदा के दुश्मन के लिए। ये खुदा का दुश्मन नहीं था, लेकिन ये खुदा की याद में पीछे रह गया। तो मैंने फिकरा भी कहा था, दोहराता हूं कि नबी के जुमले को क़यामत तक याद रखना पड़ेगा। नबी ने क्या कहा कि जो मेरे खुदा को बुला देगा उसे मैं बुला दूंगा, और जो मेरे खुदा को याद रखेगा उसे मैं याद रखूंगा। मैं अपनी हर बेटी से, अपनी हर बहन से, अपने हर बच्चे से, अपने हर नौजवान से, अपने हर भाई से कहूंगा, हमें जिंदगी में देखना चाहिए हम खुदा को याद रखते हैं या भुला देते हैं। अगर हम जिंदगी में खुदा को भुला देते हैं तो कल मैदान में जब हुजूर के पास हम पहुंचेंगे, हमारी जवाब कर लीजिए, तो नबी पलट के यही कहेंगे जो खुदा को भुला देता है उसे हम भुला देते हैं। और मैं समझता हूं कि आपका जैसा समझदार मजमा इस बात की वजाहत नहीं चाहेगा कि जिसको नबी वापस कर देंगे उसे अली भी वापस कर देंगे, जिसे अली वापस कर देंगे उसे हाल मोहम्मद रहमतुल्लाह को सलाम वापस कर देंगे। तो अगर हम चाहते हैं कि कल नबी हमारे काम आ जाए, आज मोहम्मद रसूलुल्लाह हमारे काम आ जाए, तो हमारा फरीजा यह है कि आज हम खुदा को याद रखें ताकि कल ये हमें याद रखें। हमें आपकी खिदमत में फिर दोबारा तस्करा करना चाहता हूं कि अल्लाह एक ऐसी कौम लाना चाहता है, यानी मुसलमानों में ऐसे साहिबान किरदार मुसलमानों की जमात और सोसाइटी देखना चाहता है जिनके दुनिया में जिंदगी बसर करने का उसूल यह हो कि वो ये देखे कि ये खुदा का दोस्त है या खुदा का दुश्मन है। खुलावा मेरे पास अभी बाकी है, इसमें मैं आपके सामने एक मैं तरमीम पर तैयार हूं। मोहब्बतें बदलती रहती मगर ऐसा मुमकिन नहीं है कि आदमी की जिंदगी में बगैर किसी महबूब के रौनक पैदा हो। मिसाल के तौर पर बात बिल्कुल साफ हो जाए, बच्चा बचपने में खाने और खेलने से मोहब्बत रखता है, बचपने में मोहब्बत काहे से, खाने से और खेलने से, और इसलिए कि खेलने से ज्यादा खाने से कम। खाने की चीज जताकर चला जाएगा और कोई भी खाने की चीज दे रहा हो, खेलने वाला दोस्त आ जाएगा छोड़ के आ जाएगा। तो ये बच्चा छोड़ के आ नहीं रहा है, इसका मरकजी मोहब्बत है खाना और खेलना, ज्यादा उसकी जिंदगी उसके गिर्द जिंदगी। अच्छा, हमारी मौजूदा सोसाइटी में जो लड़कियां समझदार होती वो बुजुर्गों की तो देखेगी, मेरी लड़की बचपने से मां को देखेगी, और बहुत से घरानों में लड़की मां को भी देखती है, नानी को भी देखती है, दादी को भी देखती है, खाला को भी देखती है, भूटी को भी देखती है, और सबको ये देखती है, सबको ये देखती है कि जब ये किसी मजलिस में भी जाने लगती है तो मजलिस में जाने से पहले मजलिस में जाने का इंतजाम होता है। इंतजाम क्या है? क्या मजलिस चल रहे? अरे खत्म हो जाएगी, अचल रहे क्या रहे? हमारे दोस्त रावलपिंडी में थे, उन्होंने फौजी आदमी के निराश हो गए थे, ब्रिगेडियर थे, अल्लाह जाने जिंदा है, जिंदा है
अगर जिंदा है तो अल्लाह उनको और जिंदा रखे, और अगर अल्लाह को प्यारे हो गए तो खुदा उनकी मफरत करे। ये कहते थे कि एक औरत के तैयार होने में उतना वक्त लगता है जितनी देर में फौज का एक डिवीजन तैयार हो जाता है। फौजी आदमी जो फौजी लगे जो बोलते अरे मैंने खत्म हो जाए तो चलने में क्या कहमत है, क्या खुदा न पास्ता पहले किराए के मंगाए थे चले गए नहीं आए नहीं कपड़े बदलने के बाल तो ठीक कर ले। तो जब हमें हुसैन में जाने के लिए एक औरत को इतना काम दरकार जाने के लिए मोहब्बत करो
المؤمنون الذين المؤمنين أعزكم الكافرين يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون اللوم العين ये कौन खुदा लाना चाहता है ये कौन ऐसी होगी कि इसका मरकज मोहब्बत खुदा होगा ये खुदा से मोहब्बत करेगी खुदा उनसे मोहब्बत करेगी जब ये खुदा से मोहब्बत करेंगे तो मरकज मोहब्बत है तो वो ये देखेंगे ये खुदा का दोस्त है तो दोस्ती करेंगे ये देखेंगे खुदा का दुश्मन है तो दुश्मनी करेंगे जब ये मिजाज पैदा हो जाए कि मरकज मोहब्बत वादे पर वर्गदार आलम बन जाए तो सारी सोसाइटी जिंदा हो जाएगी और ऐसी पीड़ा हो जाएगी जो दीन को मानेगी तो फिर दीन को नहीं छोड़ेगी जब यही मोहब्बत होगा जब मरकज बनी मोहब्बत होगा जब मरकज बन गई तो करबला वाले ने हमारे सामने ऐसे मसले पेश कर दी प्यास में भी पानी से मोहब्बत नहीं प्यास में भी पानी से मोहब्बत नहीं है मोहब्बत होगा किया गया मैं इस मौके के लिए आपसे मुतवज्जे करूंगा उस वाक्य की तरफ जब हमारे आपके मौला और आका और शाहजादे अबुल फजल अब्बास अलैहिस्सलाम ने हिरात के घाट पर कब्जा कर लिया ये बताइए जो कई दिन का प्यास है उसको अगर पानी मिल जाए तो वो पहले पानी पिएगा या नहीं पिएगा लेकिन अब्बास के पास न जिंदगी की मोहब्बत थी न पानी की मोहब्बत थी न औलाद की मोहब्बत थी किसी चीज की मोहब्बत नहीं थी खुदा की मोहब्बत थी अब जो खुदा का दोस्त है उससे मोहब्बत थी उतर के समय उतर के सामने कदमे पर जान इसलिए देना चाहते हैं कि खुदा से मोहब्बत का लाजमी नतीजा यह है कि उतर से मोहब्बत की बात का कब्जा कर दिए दुश्मन को इतनी दूर तक भगा दिया कि सूखी हुई मर्च भिगोरी और भिगो के भरी मठ में पानी भरने के बाद उसका मुंह कसने से बांधा मठ खाने पर लटकाई ये कौन है काटनी के करबला में सब प्यासे मैंने बारह आपसे सुनाया है कि काटनी के करबला में सब प्यासे हैं चौथी मुहर्रम से पानी बंद किया गया है तो मैं नहीं बता सकता हूं कि जब चौथी मुहर्रम से पानी बंद हो गया है और बीवियों को और बुजुर्गों को और बड़ों को यह मालूम हो गया है कि पानी नहीं आने वाला है कि अब्बास ने सबसे पानी पीना छोड़ दिया है बच्चों के ख्याल कौन पानी बता सकता है तो अब्बास चौथी के प्यासे हैं या पांचवी के प्यासे हैं या छठी के प्यासे हैं किसी को नहीं मालूम सातवीं के अभी प्यासे तो कम से कम इनसे पहले से प्यासे हुए अब्बास ऐसे प्यासों ने मठ भर ली चखना लपेट मठ का मुंह बांध दिया मठ कांधे पर रखी चुल्लू में पानी लिया चुल्लू में पानी लिया ए मेरे शाहजादे चुल्लू में पानी क्यों ले रहे हो का दुनिया को बताने के लिए कि प्यासे को पानी कैसा अजीब होता और चुल्ले में पानी लेके फिर वो चुल्लू का पानी फिर आपकी नहर में फिर फेंक दिया और का पानी मैं उस वक्त तक नहीं पी सकता हूं जब तक मेरा इमाम प्यासा है मैं उस वक्त तक नहीं पी सकता हूं जब तक किसान के खेमे में छोटे छोटे बच्चे प्यासे हैं जब ये पानी पासे पानी हाथ में लेके पानी चुल्लू में लेके पानी का फेंक देना बताता है मोहब्बत अल्लाह से है और अल्लाह की वजह से हुसैन से है और हुसैन की वजह से हुसैन के बच्चे से है कि जब तक ये प्यासे हैं तब तक अब्बास पानी नहीं पिएंगे ये मोहब्बत खुदा जब मरकज हयात बन जाती है तो ऐसा किरदार हमारे सामने आ जाता है और अब्बास मोहब्बत किया गई कि जनाब अब्बास की जिंदगी के दो छोटे छोटे बातें होंगे और मैं मंदिर तमाम कर दूं और वो ये कि आपने बारह आदमी से सुना होगा मैं भी आपको सुनाना चाहता हूं कि जब इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम जनाब अब्बास के सराहने गए तो
तो इमाम ने कहा, इमाम ने कहा, यह बात का सर उठा के गोद में रखी। इसलिए कि इमाम ने हर शहीद का सर अपनी गोद में रखा और अब बात के सर को उठाने में एहतियात ही चाहिए थी। इसलिए कि सर पर एक मलूम में लोहे का गुल मारा और जब सर गुल से जख्मी हो चुका था और हाथ तक के जुदा हो चुके थे तब अब बाप उसी जख्मी सर के बल जमीन पर गिरे थे। अब सर कैसा जख्मी रहा होगा, इस जख्मी सर को होटल में कैसे देखा होगा और जब देखा होगा तो पूरी पिछली तारीख याद आ गई होगी। कभी अब्बास पैदा हुए थे, कभी मैंने उनके कान में अजान कही थी, कभी मैं उनको सीने पर फुलाया करता था, कभी मैंने मुंगी पकड़ के चलाया करता था और कभी ये जवान होकर मेरे साथ चाय की तरह रहा करते थे और कभी ये मेरे प्यासे बच्चों के लिए कुएं खोदा करते थे और 70-70 गहरे कुएं खोदने के बाद जब पानी नहीं निकलता था तो बाहर निकल के आंखों में आते लिए हुए बच्चों से पूछते थे, बच्चे मैंने हुए हो गए मगर पानी नहीं निकले। ये अब्बास जिसने उनमें को सुन के रोके सुन करके कहा था शाहजादी मेरे से मुझे अपना बेटा बना के कुर्बान कर दीजिए। आज वो अब्बास मजबूरियों का पैकर बना हुआ हुसैन के सामने पड़ा है। एक प्रतिभा झुके हुसैन देखा हुसैन ने ऐसा उठा के गोद में रखना चाहा। मोहब्बत में खुदा का नतीजा क्या होता है, जिंदगी कैसी बदल जाती है, जिंदगी में कैसा निखार आ जाता है। इस तस्वीर के मैं दिखा रहा हूँ आपको। एक प्रतिभा जनाब अब्बास ने कहा मौला मेरा सर अपनी गोद में ले रखिए। क्या मुझे यह ख्याल आता है कि मेरा सर तो आपकी गोद में होगा जब मैं दम तोड़ूंगा, मगर मेरा ईमान जब दबा होगा तो उसका सर किसी की गोद में नहीं। अब आपने उसके बाद अगर कहा तो ये कहा कि मेरा साहिल देकर आप पूरी कर दो। एक हाथ में तीर लग चुका, एक हाथ में सर का खून आके जम गया है, हाथ मेरे कट चुके हैं। मौला अगर इस हाथ से आप खून साफ कर देते तो मरने से पहले एक मरतबा आपको दीजिए। अरे मेरे से ये जिंदगी कहां बेहतर कर रहे हो, क्या मर सके मोहब्बत खुदा बन चुका। लिहाजा हर खुदा वाले से मोहब्बत हो गई। और आखिरी मरहला जब कूफे के बाजार में कैदी दाखिल हुए तो दुनिया ने ये देखा सैयद सज्जाद तरफ पहने हुए हैं। सैयद सज्जाद इस तरह बैठे हैं कि उनके पैर उनके पेट से बांध दिए गए हैं। सैयद सज्जाद के पीछे खास काफले में बीबियां बैठी है और लोगों में शहीदों के कटे हुए थे, मगर सारे सोने के बाद जो घोड़े की गर्दन है और घोड़ा जब गर्दन झुकाता है सर जमीन पर टक्कर देता। मैं एक महीने में ये तमाम कर दू, ये खुदा से मोहब्बत को मरकजी जगह देने के बाद कैसा किरदार पैदा होता है। तो लोगों ने शामिल फौज के सिपाहियों से पूछा तुम सारे तौर से लोगों में जाकर लाए हो, ये किसका सर है। कल यह हुसैन का आलमदार था, ये सकीना का चचा था, इस जनाब अबुल फजल अब्बास का क्या हमने नाम को सुना है, क्या तुमने इसका हिस्सा कर लोगों मैदा पर क्यों नहीं रखा, क्या हमने सब मैदे पर उठाया मैदा टूट गया और हमने गोले की गर्दन में लटका दिया। आइए शाहजादे से पूछे ए अलमदार ये आपका तो गोले की गर्दन में क्यों जा रहा है, क्या मैं आका के बराबर में चलूंगा, मेरे आका का सर लोगों मैदा पर जा रहा है तो गुलाम का सर जमीन पर ठोकने खाता हुआ जाएगा। शराल नबी नजर हमें अलमल का नबी मन कल हूँ अला कौन।